अस्सलाम वालेकुम, अपने चैनल पे खुश आमदीद। तो आज मैं फ़्रोज़न सीख कबाब बनाने लगी थी। तो सारी चीज़ें देखें जी। चिकन ले लिया है मैंने, चिकन के मैंने बनाने थे और सारी हरी सब्जियां ले ली हैं। प्याज लिया है, हरा प्याज लिया और लहसुन अदरक लिया है। साथ ही मैंने जो है सूखा धनिया और ज़ीरा जो है वो दरदरा कूट के तो मैंने एक चॉपर मशीन में डाला है। सारी चीज़ें चॉपर में डाल के अच्छे से मैंने चॉप कर ली हैं। चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब कर दे, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दे। इसके बाद जी मैंने इसको सारे मसाले को चॉप करने के बाद मैंने इसमें नमक शामिल किया है और ब्रेड क्रम्स शामिल किए हैं और उसको मैंने 10-15 मिनट के लिए रख दिया है। 10-15 मिनट रखने के बाद मैंने इसको मिक्स कर लिया है। एक सीख लेके मैंने उस पर सारे जो मसाला था उसको सीखों पे मैं लगाती गई और तवा गरम किया है तो तवे पे मैं सारी सीखें रखती गई और बड़े मज़ेदार से कबाब तैयार किए।